हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। हम लोग माइक्रोवेव का यूज़ तो रोज़ाना करते ही हैं, लेकिन आपने कभी सोचा है कि माइक्रोवेव की इन्वेंशन कैसे हुई होगी? चलो मैं आपको इस वीडियो में आज आपको बताता हूँ कि माइक्रोवेव की इन्वेंशन कैसे हुई थी। हुआ कुछ ऐसा था कि माइक्रोवेव के इन्वेंटर पर्सी स्पेंसर, जो कि मिलिट्री ग्रेड मैग्नेट्रॉन का टेस्ट कर रहे थे, वो उन्होंने देखा कि उनकी जेब में पड़ा हुआ जो स्नैक है वो मेल्ट होने लग गया। उन्हें ये बात बहुत शॉकिंग लगी, तो फिर उन्होंने ऐसे ही एक्सपेरिमेंट बार बार किया और अपने स्नैक्स को उसमें टेस्ट किया। तो उन्हें पता लगा कि वो कोई हीटिंग इफेक्ट जनरेट कर रहा है, जिसकी वजह से स्नैक्स गर्म हो रहे हैं। तो आपको ये फैक्ट जानकर कैसा लगा हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।